नमस्कार, ये पिप्पली है। यहाँ इसके विषय में थोड़ी सी जानकारी देने जा रहे हैं। इसे लॉन्ग पीपल भी बोलते हैं। वानस्पतिक नाम पाइपर लॉन्गम है। ये पिप्पली के फल हैं और इसके फल और जड़ दोनों में औषधीय गुण होते हैं। जड़ को पिपला कहते हैं। इसका स्वाद थोड़ा तीखा होता है। त्रकटु पाउडर बनाते समय इसमें 3 औषधियों में से एक इसे भी मिलाया जाता है। इससे किन बीमारियों का इलाज किया जाता है ये बताएंगे। इससे खांसी, सांस, बुखार, कोलेस्ट्रॉल, कब्ज की समस्या, आंतों के रोग, सिर दर्द, हृदय रोग, टीबी, त्वचा के रोग तथा दांतों और आंखों संबंधी बीमारियों का इलाज किया जाता है। एक घरेलू उपचार बताएंगे। यदि गला बैठा हो या खराब हो तो 1 चुटकी इसका पाउडर शहद के साथ सुबह शाम लें, आराम मिलेगा। जुखाम में 1 चुटकी पाउडर का काढ़ा बनाकर पिएं, राहत मिलेगी। इसकी तासीर गर्म होने से, गर्मी के दिनों में सेवन करने से बचें इसे और अपनी तासीर को देखते हुए ही सेवन करें। धन्यवाद। नमस्कार।